الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون صدق الله المولانا العظيم یہ سورہ مائدہ کی 97 آیت ہے اس کی تشریح تو آ چکی ہے میں صرف ترجمہ کر لیتا ہوں اور تھوڑا اشارہ کر لوں گا سبق کی طرف جو اس سے پہلے آ چکا ہے جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیام للناس اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے کعبۃ اللہ کو لوگوں کے ٹھہراؤ کا اور لوگوں کے بقا کا ذریعہ بنایا کعبۃ اللہ کو اس کی تشریح آ گئی کہ کعبۃ اللہ پوری کائنات کے بقا کا ذریعہ کس طرح ہے ایک تو یہ فرمایا اور اس کی تفصیل آگئی میں اشارہ کر دیتا ہوں کہ اسلام سے پہلے اہل عرب کے یہاں خاص طور سے کوئی حکومت نہیں تھی قبائل تھے فلاں قبیلہ فلاں قبیلہ فلاں قبیلہ تو قبیلے کا ایک سردار ہوتا تھا اور بڑے قبیلے والے چھوٹے قبیلے والوں پر حملہ کرتے تھے ان کو لوٹتے تھے مار دھاڑ بھی بہت ہوتی تھی مظلوم کہیں جاتا تو اس کی بات کوئی سننے کے لیے تیار ہی نہیں تو اس وقت قیام امن کی کوئی چیز نہیں تھی سوائے کعبۃ اللہ کی جو لوگ کعبۃ اللہ کی طرف چلتے تھے جا رہے تھے اور اس زمانے کے لوگ جب زیارت کرنے کے لیے آتے تھے تو ایک ہار اپنے گلے میں ڈالتے تھے تو ان لوگوں کو دیکھ کر لوگ ان کو چھیڑتے نہیں تھے بھائی ان کو چھیڑو مت ڈاکو لوگ بھی ان کو چھیڑتے نہیں تھے لٹیرے بھی ان کو ہاتھ نہیں لگاتے تھے کیوں ارے کن کو ہاتھ لگائیں یہ تو کعبۃ اللہ کی طرف جا رہے ہیں دیکھ لیجئے ان کے گلے میں تو ہار پڑے ہوئے ہیں اس لیے ان کو چھیڑتے نہیں تھے معلوم ہوا کہ محض کعبۃ اللہ کی وجہ سے ان کو معافی دی جاتی تھی چھیڑا نہیں جاتا تھا جنگ جدل نہیں کیا جاتی تو یہ کعبۃ اللہ بن گیا ذریعہ لوگوں کے امن کا اور لوگوں کے بقا کا اس لیے کہ امن نہیں رہے گا تو فساد ہوگا مار داڑ ہوگی تو لوگ مارے جائیں گے اس کی تفصیل آ چکی وہ شہر الحرام اشہر حرم جو 4 مہینے ہیں ذی قعدہ ذی الحجہ محرم اور رجب اہل عرب جنگجو تھے لیکن ان 4 مہینوں میں جنگ نہیں کرتے تھے سمجھتے تھے ان 4 مہینوں میں لڑائی کرنا حرام ہے تلوار ہاتھ میں نہیں اٹھاتے تھے جنگ نہیں کرتے تھے لڑتے نہیں تھے ظلم نہیں کرتے تھے ڈاکہ نہیں ڈالتے تھے خاموش بیٹھتے تھے اسی طرح سے کعبۃ اللہ کے پاس میں اگر کوئی قاتل بھی ملتا کسی کو جس نے اس کے باپ کو مارا ہو اس کے بھائی کو مارا ہو یا کوئی بھی اور لٹیرا مل جائے تو اس کو چھیڑتے نہیں تھے کیوں یہ تو حرم کے اندر داخل ہو چکا ہے حدود حرم کے اندر اس لیے حدود حرم اور خود حرم کعبۃ اللہ شریف یہ لوگوں کے بقا کا ذریعہ بنایا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے اور ایسے وہ 4 مہینے حرمت کے اس میں لوگ کاروبار کرتے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے تھے بے خوف رہتے تھے بے خوف اپنے گھروں میں رہتے تھے یہ مہینے ختم ہو جاتے تھے پھر وہی شروع ہو جاتا تھا لڑائی جھگڑے ڈھاکے اور وہ اور یہ والحدیہ حد کے معنی تھے قربانی کے جانور قربانی کے
एक आदमी के साथ कुर्बानी के जानवर हैं और अपने एतबार से वो हाजियों की एक अलामत जो ज़माने में थी वो लगाई हुई है और लोग देख रहे हैं कि भाई ये तो कुर्बानी का जानवर है, तो कुर्बानी के जानवरों को छेड़ते नहीं थे, बाकी जानवर को लूट के लेते थे। भाई ये कुर्बानी का जानवर है, ये नियाज है, गोया अल्लाह ताला के दरबार में जा रहा है, भाई छेड़ो मत। तो ये अमन का जरिया बनता था जानवरों के लिए भी और उन इंसानों के लिए भी जो इन जानवरों को चौपाइयों को ले जा रहे थे, उनको भी नहीं छेड़ते थे। ये नहीं कि आदमी को मारा और चौपाया कहाँ जाएंगे। तो ये भी जरिया था लोगों के क़याम का, लोगों के अमन का और लोगों के सलामत रहने का। वल कलाइद, कलाइद हदी और कलाइद तकरीबन एक ही चीज़ है लेकिन ज़रा सा फ़र्क है कि कलाइद जो है ये कलादतुन की जमा है। कलादा कहते हैं गले के अंदर कोई चीज़ डाल देना। अहले अरब जानवरों को कलादे डालते थे गर्दन में, भाई कोई रस्सी डाल दी वो एक अलामत होती थी कि भाई ये तो कुर्बानी का जानवर है और जा रहा है कहाँ, मक्का शरीफ। दूर दूर से लोग आते थे, कोई मदीना तैबा से आ रहा है, कोई ताइफ से आ रहा है, कोई दूर दराज दमाम से आ रहा है, कोई जिद्दे से आ रहा है, कोई कहाँ से आ रहा है। तो जब देखते कि जानवर के गले में पट्टा डाला हुआ है तो भाई उसको कोई छेड़ेगा, लूट खसूट का मामला था, तो उसको छेड़ो मत। क्यों भाई, इसको कौन हाथ लगाए, हरम का जानवर है, वहाँ जा रहा है। तो इस तरह से अगर काफिले से कोई छूटता था कोई जानवर तो लोग उसको हड़प नहीं करते थे बल्कि कोशिश करते थे किसी तरह से इसको धक्का देकर हरम की तरफ पहुंचा दें। अब कोई काफिला जा रहा है, भाई काफिले वालों किसी का ये जानवर छूट गया है, इसके गले में कलादा पड़ा हुआ है, भाई इसको साथ ले जाओ ताकि चला जाए आप ही के साथ। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया काबतुल्ला और अशरी हुरम, हुरम चार महीने, और इस तरह से कुर्बानी का जानवर और वो जानवर जिनके गले में पट्टा डला हुआ है, ये सारे के सारे अल्लाह तबारक ताला ने क़ियामुल लिन्नास बनाए हैं। और अगर देखा जाए इसमें तो असल एक ही चीज़ है क़ियामुल लिन्नास, वो तो काबा है। वो तो काबा की वजह से तो हाजी को नहीं छेड़ते थे, लेकिन अगर वो और कहीं चला जाता तो मानते। तो काबतुल्लाह की तरफ जो ये जानवर आते थे तो उसकी वजह से उनका एहतराम होता था। खुलासा निकला तो असल तो काबा है, असल तो काबतुल्लाह है, वो चीज़ें नहीं उसके मुतल्लिकात में से है। ये फरमाया ज़ालिका लितअलमु अन्नल्लाह यअलमु मा फिस समावाति मा फिल अर्द। ज़ालिका, ज़ालिका क्या मतलब है, ज़ालिका इसमें इशारा है, इसका ज़रूर मुशारा इलैह होना चाहिए। जैसे ज़ालिका रजुल, वो आदमी, अरबी में ज़ालिका को इसमें इशारा कहते हैं और जिसकी तरफ इशारा किया उसको मुशारा इलैह कहते हैं। उसको अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़ालिका, ये कौन सा, यानी ये काबतुल्लाह का क़ियामुल लिन्नास होना, ये सब क्या है, लितअलमु लोगो ताकि आपको यकीन आ जाए अन्नल्लाह यअलमु मा फिस समावाति मा फिल अर्द कि जो कुछ आसमान में है, जो कुछ ज़मीन में है, आसमान में जो कुछ है अल्लाह तबारक ताला सबसे बाखबर है, सबका इल्म रखता है। तो अल्लाह ताला का इल्म है, अल्लाह ताला बाखबर है, इसलिए ये सारी चीज़ें उसने बनाई क़ियामुल लिन्नास खासतौर से काबा। ये क्यों फरमाया, कोई आदमी कह सकता है, हिंदुस्तान छो अलग, पाकिस्तान छो अलग, चीन तो जापान छो अलग, आज क्या छो काबा से, ये अल्लाह ताला ने फरमाया ये मैं जानता हूँ, आप लोग नहीं जानते, ये मैं जानता हूँ। इसीलिए उलमा इकराम ने लिखा है, मुफसरीन ने, अगर किसी साल कोई हज नहीं करेगा, बस हज नहीं किया, किया ही नहीं, तो उसी साल दुनिया ख़त्म कर दी जाएगी, ख़त्म। और अगर किसी दिन पूरे आलम में कोई भी आदमी काबतुल्लाह की तरफ रुक करके नमाज अदा नहीं करेगा बिल फर्ज, उसी दिन कायनात को ख़त्म कर दिया जाएगा। इसलिए फरमाया कि काबतुल्लाह जो है ये क़ियामुल लिन्नास है। अब कैसे क़ियामुल, अल्लाह ताला फरमाया ये तू नहीं जानती, मैं जानता हूँ, ये अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम लोगों को खबर नहीं है। काबतुल्लाह के साथ क्या ताल्लुक़ है पूरे कायनात को मानवीय एतबार से, ये हम लोग नहीं जानते। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि यकीन जानो अल्लाह तबारक ताला जानता है सब कुछ जो आसमान और ज़मीन में है। अल्लाह ताला को मालूम है आसमान कैसे रुका हुआ है, ज़मीन कैसे ठहरी हुई है, और ये चलत फिरत क्यों है, क्या क्या है। फरमाया कि ये काबतुल्लाह मैंने बनाया क़ियामुल लिन्नास। इसलिए हदीस पाक में आता है जब तक काबतुल्लाह रहेगा तब तक कायनात रहेगी, और जब कयामत आएगी पहले काबतुल्लाह के ऊपर हमला होगा, फिर अल्लाह ताला काबतुल्लाह के सारे हरम को उठा के ले जाएंगे जहाँ अल्लाह की मर्जी हो, और पूरे सबको तहस नहस कर दिया जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। इसलिए इसका कयाम किसके साथ है, हाँ पूरे आलम का कयाम इसी के साथ है।
ये तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे हजारों मोबाइल हैं लोगों के पास, सबका ताल्लुक एक टावर के साथ है। अजनबी आदमी को क्या मालूम है जो जानता ही नहीं इसका ताल्लुक किसके साथ क्या है, लेकिन है बाकायदा। हमारे यहाँ एक मसल मशहूर है, मसल क्या है, बस वो एक लतीफ़ा है, कहें ये रेडियो गढ़ने था क्या हो। अभी हमारी पुरानी जो है ना वो बेचारी खवातीन मस्तुरातू तो जानती भी नहीं थी रेडियो क्या चीज़ है, तो वो एक आदमी जो है वो स्विच दबा के उसमें जो है गाना सुनता था। अब वो हैरान हो गई, है गेवन वेल कैच मौजे ही मन यथ मज बुझता तुम्हें बना दे चाय का पता तो चाय को पीते बनाओ नहीं इसलिए ऐसा चाय हत बुझता हतो कर को आ लो बस तो मुझे आ गई नहीं। तो जाहिर सी बात है वो क्या समझती है, इसी के अंदर है ना। हालांकि ये रेडियो तब बजेगा जब वहाँ से स्टेशन पर कोई होगा और वो वहाँ से उस वहाँ चालू करेंगे उसको, अगर वहाँ स्टेशन बंद होगा तो इसमें क्या आएगा, कुछ भी नहीं आएगा, तो डब्बा है। लेकिन जाहिर सी बात है ये चीज़ें हम तब जानते हैं जब हमको मालूम है कि इसकी हकीकत यह है, उसकी हकीकत यह है, इसके फलां के साथ ताल्लुक़ है। ये चीज़ें चूँकि इजादात हैं इसलिए हम जानते हैं, पूरा यकीन है हाँ साहब इसका ताल्लुक़ फलां के साथ है। इसीलिए अगर आपका मोबाइल है अगर उन्होंने उसको बंद कर लिया, आपकी इनकमिंग और आउट गोइंग आपके पास डब्बा ही तो रहेगा, किसी काम का नहीं। और अजनबी होगा कोई मतलब बेखबर होगा, वो कहेगा है कार से फोन, तो बस यही सुन चलनी क्या सुन चलन बैटरी छस ना बैटरी छस चल क्या छुस, आप उसको क्या समझाएंगे कि ये तो बंदी है, वो कहे क्या छुस बंद ये वारकार है ना, उसका ताल्लुक है उसके साथ। तो जाहिर सिंह जो बाखबर होगा वो तो ये बातें समझेगा। ऐसे काबतुल्ला के साथ पूरे कायनात के क्या ताल्लुक है, जाहिर सी बात है हमारी अकले ये इस राज को नहीं पहुंच सकती हैं कि काबतुल्ला से क्या ताल्लुक है पूरे कायनात का, इसलिए कि वो तो अल्लाह का घर है ना। तो जाहिर सी बात है खालिक का घर है वो, तो मखलूक का ताल्लुक कुछ ना कुछ तो होगा ही उसके साथ, इसलिए ये फरमाया वअन्नल्लाह बिकुल शैइन अलीम, और बेशक अल्लाह तबारक ताला यकीनन हर चीज़ का इल्म रखता है, हर चीज़ का। इसलिए अल्लाह ताला को मालूम है ये काबा क्या चीज़ है और ये कुर्बानियाँ क्या चीज़ है। ये भी लिखा है अगर कुर्बानियाँ बंद हो जाएँ क्या, ये मतलब नहीं कि फुला मुल्क में कुर्बानी वो गैर मुस्लिम मुल्क है वहाँ एक कुर्बानी भी नहीं होती है फिर भी वहाँ इतने जानवर है, अगर कुर्बानी कहीं आलम में नहीं हो रही सारे जानवर ख़त्म हो जाएंगे, रहेंगे ही नहीं, अल्लाह ताला पैदावार बंद कर देगा, ख़त्म कर लो सब, तो फिर आपको गोश्त नहीं मिलेगा खाने के लिए, न भेड़ न बकरी। ये जो अल्लाह के नाम पर इतने कटते हैं इतने जानवर, उसकी वजह से जानवरों में कितनी पैदावार है। और ये देख लीजिए आप भेड़ ज़बह करते हैं भेड़ों की कमी है, बकरियां ज़बह करते हैं बकरियों की कमी है, नहीं है ना। आप गाय ज़बह करते हैं गाय की कमी नहीं, घोड़े को ज़बह नहीं किया जाता घोड़ों की कमी है बहुत, वो नस्ल गई कहाँ, हालांकि वो भी तो नस्ल चलनी चाहिए ना। अरे भाई घोड़ों की नसबंदी तो नहीं की ना किसी ने, है घोड़ों को क्या किया जाता है, ज़बह नहीं किया जाता है ना, लेकिन गए कहाँ वो, बात समझा गई। इसलिए कि जिस चीज़ की नस्ल अल्लाह के नाम पर ज़बर होती रहती है उसकी तादाद बढ़ती रहती है घटती नहीं। अगर पूरे आलम में कुर्बानी बंद हो जाए तो एक जानवर भी नहीं मिलेगा। अब कुत्ते तो आज बहुत हो गए हैं, हो गए नहीं हो गए, वो तो इस वजह से पाबंदी लगा दी और क्या क्या किया, वरना इसके मुकाबले में भी कुत्ते तो बहुत नज़र आते हैं क्योंकि बाहर बैठते हैं ना, लेकिन जितने जानवर दुनिया में हैं भेड़ और बकरियाँ, एक एक बकरवाल के पास दो दो हज़ार बकरियाँ हैं, तीन तीन हज़ार बकरियाँ, हज़ार हज़ार बकरियाँ, चूँकि वो पहाड़ों में रहते हैं इसलिए पता नहीं चलता है। कुत्ते तो घरी कोचों में रहते हैं तो चार कुत्ते भी होंगे तो ये बहुत नज़र आते हैं। तो बहरहाल ये है कि पूरे आलम के साथ क्या ताल्लुक है इसका अल्लाह ताला फरमाता है मैं जानता हूँ। एलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब वअन्नल्लाह गफूरुर रहीम, लोगो अल्लाह तबारक ताला सख्त सज़ा देने वाला है। क्या है, क्या मतलब है, अगर अल्लाह तबारक ताला की आपने नाफरमानी की, नाज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक काबतुल्लाह की बेहरमती की, और इसी तरह से कुर्बानी के जानवरों की बेहरमती की, अल्लाह तबारक ताला के हुक्म को तोड़ा आपने, तो सुनो वो ज़बरदस्त सख्त सज़ा देने वाला है। सज़ा जल्दी नहीं देता है लेकिन है वो ज़बरदस्त सख्त सज़ा देने वाला, उसकी सज़ा को कोई रोक नहीं सकता। वअन्नल्लाह गफूरुर रहीम, और यकीन जानो अल्लाह ताला गफूरुर रहीम भी है, यानी अगर आपसे कोई कोताही हो गई और फौरन आकर आपने माफ़ी मांगनी शुरू कर दी, अल्लाह से माफ़ी मांग ली, तो अल्लाह माफ़ कर देंगे बख्श देंगे। वह इसमें तरगीब यह है कि गुनाह करने के बाद आदमी निडर न हो, अरे कोई पुरसान ही नहीं है, कोई पूछता है जितने गुनाह करो, अल्लाह ताला फरमा देखे मैं सख्त सज़ा देने वाला हूँ, मैं ऐसी पिटाई करूँगा फिर कोई बचाने वाला नहीं होगा।
ऐसा अजाब मुसल्लत कर दूंगा। और अगर कोई आदमी कहेगा मुझसे बहुत सारे गुनाह हो गए हैं, अब मैं तो मारा गया, फरमाते वानल्लाह गफूरुर रहीम, घबराने की जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला गफूरुर रहीम, अब तुम माफी मांग लो, तुम्हारे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। ये फरमाया। आगे फरमाया मा अला रसूल इल्लल बलाग, नहीं है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिम्मे मगर पहुंचाना। क्या यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिम्मे अल्लाह का हुक्म लोगों तक पहुंचाना है, मनवाना उनका काम नहीं, मनवाना उनका काम। इसलिए फरमाया लस्ता अलैहिम बिमुसैतिरिन, या रसूलल्लाह सल्लम आप उनके ऊपर हमने मुसैतिर नहीं बनाए कि जोर जबरदस्ती करके उनको क्या कर लें, मनवा लें, बिल्कुल ऐसा नहीं। आपका काम है पहुंचाना, आपने पहुंचा लिया, बस अब ये माने ना माने ये इनका काम है। मानने वालों को इनाम मिलेगा और जो नहीं मानेंगे नाफरमानी करेंगे उनको सजा मिलेगी। एक जगह कुरान पाक ने फरमाया इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून, ये जो काफिर हैं जिनके दिलों के ऊपर मोहर लगी हुई है, सवाउन अलैहिम यकसा है उनके ऊपर, अअन्ज़रतहुम आप उनको आप डराएं, अम लम तुन्ज़िरहुम या न डराएं, ला युमिनून ईमान लाने वाले नहीं है। इस आयत की शरह पहले आ चुकी है कि जब डराए न डराए ईमान नहीं लाएंगे तो फिर डराने का फायदा ही क्या, फिर डराने का डरा ही मत। फरमाते हैं ठीक है वो ईमान न लाए उनके हक में तो बराबर है, लेकिन आपके हक में नहीं, आपने उनको डरा लिया, आपको तो सवाब मिलेगा, आपका तो सवाब मिल जाएगा और जो आपका फर्ज है वो तो पूरा हो जाएगा। इसलिए मालूम हुआ अगर किसी शख्स को मालूम है फलां जगह लोग नहीं मानते हैं मेरी बात, यानी मेरी बात का मतलब शरीयत की बात नहीं मानते हैं, शरीयत पर चलना नहीं चाहते हैं, सुनक बुलाई उमू की है इसकी पर, ऐसा नहीं, वो अपनी बात बता दे, वो न माने, क्यों, बात पहुंचाने का सवाब तो उसको मिल जाएगा, उसने अपना फरीजा तो पूरा कर लिया। आप मुझे बताइए अगर अल्लाह ताला बचाए किसी बस्ती का कोई आदमी मस्जिद में ना आए, आए नहीं तो क्या अजान देनी बंद हो जाएगी, है वहां कच्छ बांगी पाड़ी और चुना असनी कहा आशा पाड़ माँ पाड़ी, नहीं अजान तो फिर भी दे दी जाएगी, अजान का सवाब तो मिल जाएगा, बुलाना तो है उनको वहां अंदर दाखिल हो जाए कोई या ना हो जाए। ऐसी बहुत सारी मस्जिदें हैं अल्लाह ताला बचाए कि अजान होती है कोई आदमी अंदर नहीं दाखिल होता। मैं एक मतलब एक जगह गया, अजान मैंने दे दी, दूसरे गांव में पहुंचा था, ऐसे काम काज का वक्त था, लोग घरों में भी थे, कुछ लोग तो दूर भी थे, तो जवान भी थे घरों में भी थे, बाहर कुछ बैठे हुए भी थे, अजान दे दी मैंने, चूंकि आमतौर से कश्मीर में तो 1:30 बजे नमाज होती है, सुन्नतें पढ़ने के बाद इंतजार में किया कोई आएगा कोई नहीं आया, 1:35 हो गई, कितने अब 1:35 हो गए कोई नहीं आया, उसके बाद मैंने अकेले नमाज पढ़ ली और निकला और बाहर देखा गांव में लोग भरे हुए, कोई अपने आंगन में बैठा हुआ है, कोई अपने काम कर रहा है, कांच गौ गास्त्रावन, वहां कोई नहीं आया। जाहिर सी बात है अगर कोई मस्जिद में नहीं आएगा तो इसका क्या मतलब ये हुआ कि आप अजान देना छोड़ दें। इसलिए फरमाया कि मा अला रसूल इल्लल बलाग, अल्लाह के नबी सदन के जिम्मे तो पहुंचाना है, लोग माने या ना माने। इसलिए फरमाया कि आप लोगों को डराएं या ना डराएं, ये ईमान लाने वाले नहीं है, फिर फायदा क्या है, फायदा यह है कि आपका जो फर्ज है वो तो पूरा हो गया। ये यहां क्यों फरमाया माल रसूल बलाग, इसका मतलब तो यह है कि अल्लाह तबारक ताला खुद देखेंगे कौन फरमान बरदार कौन ना फरमान है, किसको सजा देनी है किसको इनाम देना है, यह अल्लाह के नबी सबका काम नहीं है कि फलां को सजा दे दे फलां को ये दे दे, किसी को दोजख में डाल दे किसी को जन्नत में डाल दे। फरमाया कि भाई आपने अपना काम कर लिया, वमा अला रसूल बलाग वल्लाहु यालम मा तुबदून मा तक्तुमून, अल्लाह तबारक तआला जानते हैं, मा तुबदून लोगो जिस चीज को तुम जाहिर करते हो वो मैं जानता हूँ, वमा तक्तुमून जो तुम छुपाते हो वो भी मुझे जानता हूँ, मैं जानता हूँ। क्या फरमाना चाहते हैं अल्लाह तबारक तआला इसमें, यह फरमाना चाहते हैं जिन अमाल को तुम करते हो ये तो मुझे मालूम है ही, लेकिन जिन अमाल को तुम छुपाते हो उनसे मैं बाखबर हूं। इसका मतलब तो यह है मैं तुम्हारे जाहिर और बातिन दोनों को देख लेता हूं, तुम्हारा जाहिर कैसा है तुम्हारा बातिन कैसा है। इसलिए इस आयत के तहत मुफसरीन फरमाते हैं गोया इस आयत में अल्लाह ताला तो फरमाते हैं मेरे बंदो अपना जाहिर भी दुरुस्त कर लो अपना बातिन भी दुरुस्त कर लो, ये गोया अल्लाह ताला फरमाते हैं। इसमें बहुत गहरा सबक है ये वल्लाहु यालम मा तुबदून व मा तक्तुमून, कि अल्लाह तबारक ताला वो जानते हैं जो तुम जाहिर करते हो जो तुम छुपाते हो भी जानते हैं। वो अल्लाह ताला ये फरमाना चाहते हैं कि जाहिर भी अच्छा हो बातिन भी। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगते थे अल्लाहुम्मा जल सरीरती खैरम मिन अलानियती,
या अल्लाह मेरे बातिन को जाहिर से बेहतर बना। इस दुआ को आप खूब सुन लीजिए। अल्लाह के नबी सम का बातिन भी ठीक आला दर्जे का सुभान अल्लाह का, किसका ऐसा हो सकता है, जाहिर भी है ना, वो तो तसव्वुर से भी बाला तर हस्ती, लेकिन ये हमारी तरबियत के लिए था। अल्लाहुम्मा जल शरीरती खैर मिन अलानीती, ए मेरे मौला मेरे बातिन को जाहिर से बेहतर बना, मेरे बातिन को, पहले बातिन का तस्करा किया, वजल अलानीती सालिहा, और मेरे जाहिर को भी नेक बना, दुरुस्त बना। तो उस हदीस पाक की रोशनी में और इस आयत की तशरीह के तशरीह में उलमा इकराम ये फरमाते हैं, ईमान वाले का जाहिर भी बेहतर होना चाहिए, ईमान वाले का बातिन भी बेहतर होना चाहिए। इसीलिए आपने फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात, अगर किसी शख्स का जाहिर बहुत अच्छा है, नमाज भी पढ़ता है, हज भी किया, जक़ात भी दे देता है, सदका खैरात भी कर लेता है, लेकिन बातिन उसका ख़राब है, नीयत उसकी दुरुस्त नहीं है, तो वो कामयाब नहीं। नीयत ही दुरुस्त नहीं है उसका तो सारा बेकार हो गया, क्योंकि एक साइड तो उसका ठीक है, दूसरा साइड तो खराब है। इसी तरह से बातिन में हसद है, दिल में हसद है, किब्र गुरूर है, अपने आप को बहुत बड़ा समझता है, तो दूसरों को हकीर जानता है, जाहिर तो उसका बहुत अच्छा है, जाहिरी एतबार से शराब नहीं पीता है, रिश्वत नहीं लेता है, झूठ नहीं बोलता है, किसी पर जुल्म नहीं करता है, लेकिन अंदरूनी खराबी में मुबतला है कि जो आमाल करता है लोगों को दिखाने के लिए कर लेता है, करता है खूब आमाल, और इसी तरह से या लोगों को हकीर जानता है, अपने आप को बहुत पहुंचा हुआ शख्स जानता है, जाहिर इसका अच्छा है लेकिन बातिन इसका खराब है। इसलिए फरमाया कि जाहिर भी ठीक कर लो बातिन भी। दूसरे आदमी उसका उल्टा है, जाहिर है जाहिर उसका खराब है, नमाज ही नहीं पढ़ता है, इधर से हसद किसी का भी दिल में नहीं है, तो मैंने शायर खुदा ने सूझ में मैं कच्छू हूँ, अपने आप को हकीर ही जानता है, वैसे हकीर तो जानना भी चाहिए कि जब जाहिर नहीं, तो बातिन तो उसका किसी कदर ठीक है, जितना भी थोड़ा बहुत कर लेता है महार अल्लाह की रजा के लिए करता है, लेकिन आमाल उसके शरीयत के मुताबिक नहीं है, तो इसलिए उसका मतलब उसका बातिन तो किसी कदर ठीक है लेकिन जाहिर उसका ख़राब है। तो जाहिर भी ठीक होना चाहिए और बातिन भी ठीक होना चाहिए, जाहिर के ऊपर भी अहकाम लगते हैं और बातिन के ऊपर भी अहकाम लगते हैं। दुनिया में बहुत सारी चीज़ें हैं वो जाहिर पर हुक्म लगते हैं, जाहिर और बातिन दोनों का ठीक हो। आप मुझे बताइए, आपने बहुत उम्दा भेड़ खरीद लिया और बहुत बड़ा कश्मीरी मुर्गा लाए आप ज़बह करने के लिए, जब आपने उसको ज़बह किया अंदर देखा तो उसके तो कीड़े पड़े हुए हैं गोश्त के अंदर, तो इसे अंदर की क्या बचमी थी है ना, तो आप उस गोश्त को खाएंगे, क्यों नहीं खाएंगे, वो तो ख़राब है। या बिल्कुल अंदर से देखा कि तो वो गोश्त जो है उसका रंग बदला हुआ है, मांस नीले हुए अंदर की, आप उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, जाहिर में तो वो भी अच्छा खासा था, तो उसका बातिन ख़राब था, आपने उसको नापसंद किया। और अगर जाहिर ही नहीं है, जाहिर ही ख़राब है उसका, कोई चीज़ आपने खरीद ली, मसलन अखरोट खरीद लिए, देखे कि बिल्कुल काले कलोटे हैं, आप तो उसको पसंद ही नहीं करेंगे, क्या ये हजी नहीं किस ये क्या नहीं माफ सरस ब्रांड के क्या अतरा, ये मैंने घर लड़ थी छिना सब, ये मुझे क्रीन काली है ना, अगर वो तारीफें करेगा है आज गूज अंदर की नसल, तो मैं गोज नहीं, मैं ढूंढ नहीं तमिस बेहका तमिस ब्रांड के नहीं। इसका मतलब तो यह है कि क्या होना चाहिए, जाहिर भी साफ शफाफ होना चाहिए, साबुन से साफ धुला हुआ, और अगर बेहतरीन है चमकन है इसे ढूंढ फुट रहा हूँ सुनहरन सोच, तो आप उसको अफसर के पास ले जाएंगे ना, सुबह दमिद है ये क्या हो सच, हालांकि उसमें तो माफ़ी भी दी जा सकती है, क्योंकि भाई हमको तो अंदर का हाल तो मालूम नहीं है, लेकिन यह है कि जानबूझकर कोई आदमी ऐसा कर लेगा तो उसकी तो माफ़ी भी नहीं। तो हमारा जाहिर और बातिन ये तो सब हमारा अपने हाथ में है, तो दोनों सही होने चाहिए। इसी तरह से ज़ाहिरी एतबार से बाद लोगों को मकाम मिलता है, कैसे, जैसे मोर है ये, इसको कहते हैं परिंदों का राजा, क्या परिंदों का राजा किसको कहते हैं, मोर को, मोर को देखा है ना आपने जी, तो परिंदों का राजा गोश्त की वजह से नहीं, वजन की वजह से नहीं, वो जो उसका जाहिरी वो खदखाल है ना, उसका सर पर ताज है और अजीब गरीब किस्म के पर हैं, अकलें हैरान हो जाती हैं कि मोर क्या अल्लाह की शान है, अल्लाह अकबर। इसलिए मैं साथियों से कहता हूँ मोर को गौर से देखो, मोर को यूं ही नहीं बस आए और देख लिए चल दिए, नहीं, हर हर चीज़ को देखो, अल्लाह अकबर, वो परवरदिगार कैसा होगा जिसने उसको ऐसा रंग दिया। दुनिया वाले कितना रंग कर लेते हैं, दो साल के बाद तो वो रंग उतर जाता है, ख़त्म हो जाता है, और अल्लाह तबारक ने क्या रंगीन उसको बनाया, क्या खुशनुमा उसको बनाया, अकलें हैरान हो जाती हैं।
इसलिए आप जब जाएंगे किसमें चिड़ियाघर में तो खाली टहलने के लिए न जाएं, वहां से कुछ लेकर आए। अल्लाह की कुदरत के नमूने, ए अल्लाह आप कैसे होंगे जब आपकी मखलूक ऐसी हसीन है। ये जानवर देखिए कैसे प्यारे हैं, क्या आदमी देखता है तो जी चाहता है कि देखता रहूं, वो परवरदिगार कैसा होगा। तो इस तरह से मोर को जो परिंदों का राजा बना दिया गया, तो गोश्त की बुनियाद पर नहीं, उसके जाहिर की बुनियाद पर, उसके सर पर ताज है और क्या क्या है। इसी तरह से जाहिरी एतबार से आदमी पहचान कर लेता है, ये बकरी है और ये भेड़ है, ये कुत्ता है और ये बकरी है। अगर खाल उतार दें आप, गोश्त गोश्त ही रहेगा, तो बहुत मुश्किल है ये पहचानना कि जनाब ये बकरी थी और ये भेड़ था, मुश्किल है पहचानना। तो ऊपर वाली जो खाल अल्लाह ने रख रखी है, जो जाहिर है, उससे फैसले होते हैं कि भाई ये कोयल है और ये कबूतर है। वरना कोयल और कबूतर में तकरीबन वजन में भी कोई खास फर्क नहीं है। मुझे लगता है कि गोश्त में तो अंदर से कोई फर्क ही नहीं होगा, इसलिए कि तकरीबन दोष दोनों का एक जैसा है। मुमकिन है कोई माहिर हो और वो कोई इस तरह का कोई माइक्रोस्कोप लगा ले और वो कुछ तहकीक कर ले तो अलग मसला, लेकिन जाहिर एतबार से दोनों का गोश्त एक जैसा ही होगा। इसलिए फरमाया कि तुम जाहिर को बनाओ शरीयत के मुताबिक और बातिन को भी बनाओ शरीयत के मुताबिक। इसलिए कुरान पाक ने फरमाया जाहिरी गुनाहों को भी छोड़ दो, बातिनी गुनाहों को भी छोड़ दो। ये अल्लाह ताला ने फरमाया वज़रू ज़ाहिरल इस्म व बातिना, मेरे बंदो जाहिरी गुनाहों को भी छोड़ दो, बातिनी गुनाहों को भी छोड़ दो। तो बातिनी गुनाह वही है, हसद है, किबर है, गुरूर है, दुनिया की लालच है, ये है। तो ऐसे बड़े बनने की तमन्ना है कि मैं बड़ा बन जाऊं, उसे वो भी जा कहते हैं। ये फरमाया तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह तबारक ताला हमारे जाहिर को भी जानता है और हमारे बातिन को भी जानता है। इसमें इस चीज की तरफ भी इशारा है कि जो मुनाफिकीन अल्लाह के नबी की खिदमत में आते थे और जाहिर कुछ करते थे और उनका बातिन कुछ होता था, अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे सामने ये चीज छुपने वाली नहीं है। और बाज़ मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जाता था कि फलां शख्स मुनाफिक है। तो गोया हमारा सारा जाहिर और हमारा सारा बातिन ये अल्लाह तबारक ताला के सामने है। गोया अल्लाह ताला दोनों सिफात को याद दिलाता है, वह ये फरमाता है कि इताती जाहिरी भी होनी चाहिए और इताते बातिनी होनी चाहिए। बातिनी खूबियाँ भी होती हैं, अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह का खौफ, आजिजी और इनकिसारी, ये बातिनी खूबियाँ हैं। इसलिए बहुत हजरात ने फरमाया कि बाज़ मरतबा दो शख्स हैं, आमाल दोनों कर लेते हैं, एक शख्स भी कर लेता आमाल फराइज सुन्नत दूसरा भी, लेकिन दूसरा उससे बड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि वह कल भी आमाल में मशगूल है, यानी उसके दिल में आजिजी है, इनकिसारी है और अल्लाह के नबी सल्लम की मोहब्बत है, अल्लाह की मोहब्बत है, दीन की अजमत है, तो वह आदमी इससे बड़ा हुआ है। ये फरमाया। आगे अल्लाह तबारक तआला एक आयत फरमाते हैं, ऐसी जामे आयत है, अल्लाह अकबर। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि हैरान कुन आयत है ये। कुरान पाक तो सारा ही ऐसा है। क्या फरमाया? قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ। कुरान पाक की हरर आयत तो क्या है, सुभान अल्लाह। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था बल्लिगो अन्नी वलो आया, कि पहुंचा दो मेरी उम्मत तक, मेरी जानिब से चाहे एक टुकड़ा ही हो। वहां आयत का एक मतलब है, अगर कुरान पाक की एक आयत है ये भी पहुंचा दो, दूसरा मतलब है कि मेरा इरशाद कोई सारा पहुंचाना अगर याद न हो, मालूम न हो, तो कोई जरूरी जितना टुकड़ा तुम्हारे पास उसने पहुंचा दो। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है कि हम लोग कलाम कर लेते हैं, चाहे कितना अच्छा कलाम कर लेंगे, दर्श ही क्यों ना हो और वाज़ तबलीग ही क्यों ना हो, बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो उस वक्त कहने की नहीं थी। मतलब सुशोभन पाने है नम कथा से उनके कारण गैर जरूरी कथ, तो सानन कथन में से गैर जरूरी कथ वार्य आसन, इसलिए उसमें कांट छांट करनी पड़ लेती है कि भाई जरा जो अहम बातें हैं उसको अलग नोट कर लो, बाकी को छोड़ दो। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, क्या उसमें कभी कांट छांट की नौबत आई कि भाई इसमें जरा कांट छांट कर लो, जो जरा अच्छी अच्छी बातें हों उनको अलग कर दो और जो जरा वो दूसरे किस्म की बातें हों गैर जरूरी और लायनी जिसे कहते हैं उसको अलग कर दो, ऐसा कभी नहीं हुआ। इसलिए आपने फरमाया कि मेरे कलाम का एक टुकड़ा भी बस वो सोना, और सोना क्या है, चांदी उसकी हैसियत ही नहीं कुछ, वो लालो जवाहर से ज्यादा कीमती है। इसीलिए एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके इरशादात को लिखता था लेकिन इस मेरे साथी ने मुझे मना किया, हर चीज लिखने की नहीं, बस कलम उठा के आपने लिखना शुरू कर दियो, हर चीज़ न लिखा करो। तो फिर मैंने लिखना छोड़ दिया, हजरत मुझे क्या करना चाहिए? आपने फरमाया उक्तुब, लिखो।
पर मैं कसम उस परवरदिगार की जिसके कब्जे में मेरी जान है, इस जुबान से कभी कोई गलत लफ्ज नहीं निकलता। यानी उन साबिक कहने का मतलब था कि भी अल्लाह के नबी किसी पर नाराज़ हो जाते हैं, नाराज़गी में तो आदमी तो कुछ का कुछ कह लेता है, जैसे हम किसी पर गुस्सा